देखिए, सदन विषय को उठाने के लिए होता ही है। वो कोडिन पे विषय उठाएंगे, सरकार उसकी जवाब देगी, क्योंकि सरकार हमारी किसी भी चीज़ के लिए बहस के लिए तैयार है। और पहले भी मैंने कहा था कि कोडिन का जो विषय है भारतीय जनता पार्टी की, चाहे वो दिल्ली की सरकार हो, चाहे वो उत्तर प्रदेश की सरकार हो, या देश में कहीं भी हो, भ्रष्टाचार, गुंडागर्दी, इसको बर्दाश्त नहीं करती है। और इसमें भी जितने लोग के ऊपर मुकदमा दर्ज होगा या जो कार्रवाई होनी होगी, वो सख्त कार्रवाई होगी।